Hello friends, welcome to Little Minds Biggest Achievers Education. In this video, we learn about domestic animals, means घरेलू पशुओं के नाम. Dog, कुत्ता, D-O-G, dog. हिंदी में क्या बोलेंगे बच्चों इसको? कुत्ता. और इंग्लिश में क्या बोलेंगे? डॉग. कैट, बिल्ली, C-A-T, कैट. हिंदी में क्या बोलेंगे बच्चों? बिल्ली. और इंग्लिश में क्या बोलेंगे? कैट. वेरी गुड. हैन, मुर्गी, H-E-N, हैन. हिंदी में क्या बोलेंगे बच्चों? मुर्गी. और इंग्लिश में क्या बोलेंगे? हैन. काऊ, गाय, C-O-W, काऊ. हिंदी में क्या बोलेंगे बच्चों? गाय. और इंग्लिश में क्या बोलेंगे? काऊ. वेल डन. गोट, बकरी, G-O-A-T, गोट. हिंदी में क्या बोलेंगे बच्चों? बकरी. और इंग्लिश में क्या बोलेंगे? गोट. वेरी गुड. शिप, भेड़, S-H-W-P, शिप. हिंदी में क्या बोलेंगे बच्चों? भेड़. और इंग्लिश में क्या बोलेंगे? शीप. वेरी गुड. रैबिट, खरगोश, R-A-B-B-I-T, रैबिट. हिंदी में क्या बोलेंगे बच्चों? खरगोश. और इंग्लिश में क्या बोलेंगे? रैबिट. हॉर्स, घोड़ा, H-O-R-S-E, हॉर्स. हिंदी में क्या बोलेंगे दोस्तों? घोड़ा. और इंग्लिश में? हॉर्स. वेरी गुड. कैमल, ऊंट, C-A-M-E-L, कैमल. हिंदी में क्या बोलेंगे बच्चों? ऊंट. और इंग्लिश में? कैमल. वेरी गुड. बफेलो, भैंस, B-U-F-F-A-L-O, बफेलो. हिंदी में क्या बोलेंगे बच्चों? भैंस. और इंग्लिश में क्या बोलेंगे? बफेलो. Well done, friends. Thank you for watching. If you like, then share and subscribe. Bye.